सो हेलो गाइस, आज का जो वीडियो है ये पोको X3 के बारे में है। और मेरे पास जो फ़ोन है वो भी पोको X3 है। सो ये प्रॉब्लम पोको X2 में भी आ रहा है कि साउंड का प्रॉब्लम है। अगर आप कोई भी MP3 या कुछ भी यूट्यूब में चलाते हो, कोई कोई भी मोबाइल का कोई भी कुछ यहाँ पे सुनने के लिए जो स्पीकर है वो नहीं साउंड कर रहा है और कुछ भी यहाँ पे सुनाई नहीं दे रहा है। और इस कंडीशन में अगर फ़ोन को आप एक बार रिबूट कर लेते हो तो रिबूट करने के बाद कुछ टाइम के लिए ये साउंड आ रहा है। तो इस कंडीशन में आपको क्या करना पड़ेगा फ़ोन को, ताकि आपका फ़ोन ठीक हो जाए। तो पहले मैं बता दूं कि ये जो प्रॉब्लम है ये प्रॉब्लम इस फ़ोन का ही है, मतलब फ़ोन का मदरबोर्ड का प्रॉब्लम है। ये फ़ोन मतलब मैन्युफैक्चरिंग प्रॉब्लम है। ये ज़्यादातर फ़ोनों में आ रहा है। तो पोको के फ़ोनों में, ज़्यादातर पोको के फ़ोनों में आ रहा है। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपका जो मदरबोर्ड का मेन आईसी है उसको आपको रिवॉल्व करना पड़ेगा। नहीं तो ये जो प्रॉब्लम है ये आपको किसी ऐप से या जैसे भी आप इस कोशिश करो, इस प्रॉब्लम से आप छुटकारा नहीं पा सकते हो। सो इस प्रॉब्लम को अगर आपको जड़ से ख़त्म करना है, आपका फ़ोन को पहले जैसा बनाना है, तो आपको उस आईसी को रिवॉल्व करना पड़ेगा। तो उस आईसी को रिवॉल्व करना उतना भी आसान नहीं है। सो उस आईसी को अगर रिवॉल्व करना चाहते हो तो कोई शॉप में जाके आपको ये प्रॉब्लम बताना पड़ेगा, और वो अगर उसके पास कैपेसिटी है उस आईसी को रिवॉल्व करने के लिए तो वो कर देगा। नहीं तो आप इस फ़ोन को बेच सकते हो। इसके अलावा कोई ये जो प्रॉब्लम आ रहा है आज के डेट में पोको का, इसका कोई सॉल्यूशन नहीं है और रिवॉल्व करना पड़ेगा। और उस रिवॉल्विंग में आपको 15 से 2000 तक का चार्ज लग सकता है। और यही एक तरीका है इस फ़ोन को ठीक करने के लिए। और इसके अलावा आपको कोई ऑप्शन नहीं है कि आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सको। सो आप देख लेना, मैं यहाँ पे एक बार रिबूट करता हूँ और रिबूट करने के बाद मेरा थोड़ा साउंड आएगा। उसके बाद 2-3 मिनट के बाद और कुछ भी साउंड नहीं आएगा फ़ोन में। और फ़ोन में और दो एक दिक्कत आएगा, जैसे कि जब आप लॉक स्क्रीन करते हो तो वो ब्लैक आता है, वहाँ पे कोई वॉलपेपर सेट नहीं होता है। जो आप देख सकते हो यहाँ पे ब्लैक है, जो कि मेरा पहले वॉलपेपर था। तो मैं यहाँ पे अब देख सकते हो, यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे मैं साउंड अगर चेक करता हूँ होगा नहीं, क्योंकि मैं वीडियो का साउंड म्यूट करके रखा हूँ। क्योंकि मैं अगर इस वीडियो का साउंड को चला देता हूँ तो यहाँ पे मेरे को कॉपीराइट आ जाएगा। सो इसलिए मैं इस साउंड को मेरा थोड़ी देर टाइम चलता है। अगर आपके इस में ऐसा प्रॉब्लम आता है तो मैंने जैसे कहा उस तरीके से आप इस फ़ोन को सही कर सकते हो, या आप बेच भी सकते हो इस फ़ोन को, क्योंकि इस फ़ोन में बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम है। आप एक प्रॉब्लम को ठीक करने जाओगे तो और एक प्रॉब्लम आपको दिखा देता है। तो इसलिए अगर इस इन्फॉर्मेशन से आप खुश हो तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा ऐसा वीडियो पाने के लिए। थैंक यू।